भाई कभी नोटिस किया है कि ऑलमोस्ट सारे सर्किट बोर्ड्स ग्रीन ही क्यों होते हैं, जबकि उन्हें किसी भी कलर में बनाया जा सकता है। एक्चुअली सर्किट बोर्ड्स की जो बेस मटेरियल होती है वो फाइबर ग्लास और एपोक्सी रिजाइन होती है, जो नेचुरली ब्राउन कलर की होती है। फिर उनके ऊपर लगाया जाता है एक स्पेशल लेयर जिसे कहते हैं सोल्डर मास्क। ये लेयर बोर्ड को प्रोटेक्ट करती है, ऑक्सीडाइजेशन से बचाती है और शॉर्ट सर्किट होने से रोकती है। अब सवाल यही है कि ग्रीन ही क्यों? तो देखो, ग्रीन कलर कॉपर लाइंस के साथ क्लियर कॉन्ट्रैक्ट देता है, जिससे बोर्ड की टाइनी कनेक्शन इजीली दिख जाती है। इंसान की आंखें ग्रीन कलर को रेंज के सबसे ज्यादा क्लियर डिटेक्ट करती है। इससे इंस्पेक्शन इजी होता है और छोटी से भी छोटी शॉर्ट सर्किट भी दिख जाती है और आंखों में दर्द भी नहीं होता।